लाइक करो मेरे भैया के नाम, मेरे पापा के नाम। सबको तब तब करो। बोले भैया जय श्री राम। आज हम दत्तम कराने आए हैं। देखो कितने बंदर की भीड़ है। देखो
प्यारे भाई बंधु एवं साथियों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करने से भगवान श्री रामचंद्र जी के निर्माणाधीन मंदिर का आपको दर्शन कराया जाएगा। पिछली वीडियो में भी आप देख सकते हैं।